दोस्तों, हम आपको आज दिखाते हैं बच्चों का खिलौना, जिसमें क्या है उसको अनबॉक्सिंग करते हैं। अरे इसमें है बच्चों का खिलौना हेलीकॉप्टर। चलो दोस्तों, इसको आज हम लोग अनबॉक्सिंग करते हैं। इसके लिए हमको सबसे पहले लेना पड़ेगा एक छोटा सा ब्लेड। इसको दोस्तों थोड़ा ये नाजुक है, बहुत ही तेज़ धार है। इसको हमें आराम से निकालना है और थोड़ा ध्यान से इसको काटना है। ठीक है दोस्तों। उसके बाद हमें यहाँ से इसे ऐसे यहाँ तक काट लेना है। ठीक है दोस्तों। उसके बाद इधर भी काट लेना है। उसके बाद हमें ये ऐसे निकालना है। तो ये रहा हमारा हेलीकॉप्टर। ठीक है दोस्तों। इसमें हमें मिला है एक USB चार्जर, जो हमें यहाँ पर चार्ज के लिए लगाना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों। ये हमारे मोबाइल चार्जर में इसको लगा सकते हैं। और इसका छोटे छोटे 4 पंखे का ब्लेड है और ये 2 एडजस्टर है दोस्तों। ठीक है। और इसका बटन हमें दिया है ये यहाँ पर। ये हमारा ऑन करने से रेड और ब्लू चालू हो जाता है। ठीक है दोस्तों। देखा दोस्तों, हमारी हेलीकॉप्टर चालू हो गया। और ये सेंसर वाली है दोस्तों, इसमें रिमोट नहीं है ना कुछ नहीं। ये हमें यहाँ से ऐसे करना है तो ये भगता है। ठीक है दोस्तों। क्या हमारे यहाँ भी स्पेस नहीं है, जगह नहीं है, तो हम लोग इसे उड़ा के नहीं दिखा सकते। तो ये हमारा